ये ना देख सकते हैं आप, जैसे ही मैंने जीनर पे जो है उंगली रखा कि हमारा साउंड बंद हो गया। तो ये जीनर अगर आपका ख़राब होगा दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी दोस्तों का एमके इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्निकल गुरु यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों जैसा कि मेरे पास ये एलजी का किट है और इसमें प्रॉब्लम ये था कि इसका वीडियो ओके आ रहा था। साथ ही साथ मैं इसमें बताना चाहता हूँ, मैं रिपेयर करके अभी नहीं दिखाऊंगा, मैं कुछ जानकारी है जो आप सभी के बीच देने वाला हूँ, ताकि आप भी अगर इस तरह के फॉल्ट में कभी फंस जाएं तो इस तरह से आप रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों इसमें साउंड का प्रॉब्लम था। जब साउंड का इसमें प्रॉब्लम था तो मैंने इसमें सबसे पहले तो जो हमारा साउंड का सप्लाई है, यहाँ हमें इस कैपेसिटर के जो है माइनस प्लस पे हमें 15 वोल्ट 16 वोल्ट मिलना चाहिए, वो हमें चेक करना होता है। तो वो मैंने चेक किया। उसके बाद मैंने इसका स्पीकर वगैरह चेक किया, स्पीकर भी हमारा ओके था, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद हमने जब देखा कि इसमें कोई भी साउंड नहीं आया तो आखिरकार हमारा निशाना जाता है इसके आईसी पे। तो दोस्तों इसमें आईसी जो लगा हुआ था वो हमारा 7297 नंबर का आईसी लगा हुआ था, जो कि आप शायद ये देख पा रहे हैं। ये आप देख सकते हैं 7297 का जो है ऑडियो आईसी इसमें लगा हुआ था। तो उसके बाद हमने क्या किया, जो इसका आईसी निकाला और आईसी निकालने के बाद में जो है आईसी मैंने इसका चेंज कर दिया। दोस्तों आईसी चेंज करने के बाद भी हमारा जो फॉल्ट है वो वहीं का वहीं था, कोई प्रॉब्लम का सलूशन नहीं हुआ। उसके बाद हमने कहा एक ऐसी हमारा हो सकता है ख़राब हो, तो मैंने एक ऐसी दूसरा जो है फिर से निकाल करके दूसरा ऐसी लगाया, तो तब भी हमारा फॉल्ट ठीक नहीं हुआ। फिर मैंने जो इसको देखा है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। दोस्तों मैंने इसका जो दूसरा ऐसी नया ऐसी लगाया था, मैंने उसको निकाल लिया और पहले जो इसमें लगा हुआ था सेम वही ऐसी मैंने इसमें लगा दिया। और अभी आप इसमें सुन सकते हैं ग्रिड आ रही है, लेकिन उस टाइम क्या होता था, हमारा ग्रिड नहीं आ रही थी जब ये प्रॉब्लम था इसमें। तो मैंने इसमें जो लगा हुआ था पहले फर्स्ट नंबर, वही ऐसी मैंने फिर से दोबारा रिपीट करके लगा दिया। दूसरा लगा देने के बाद उसके बाद जो हमने इसमें फॉल्ट निकाला है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक हमारा ये जीनर लगा हुआ है। ये जो जीनर लगा हुआ है दोस्तों, इस जीनर को हमने क्या किया, ओपन कर दिया। उसके बाद हमारा जो है आवाज़ आ गया। आप या तो ये जीनर को ओपन करके आवाज़ ला सकते हैं, और या तो ये म्यूट ट्रांजिस्टर जो है यहाँ पे, मैं उस साइड से आपको दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं। अगर आप सभी काम कर लें उसके बाद भी आपका फॉल्ट ठीक ना हो, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक छोटा सा हमारा ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। ये म्यूट ट्रांजिस्टर है। तो इसको अगर हमने जो है निकाल दिया तब भी हमारा ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, और नहीं तो हमने क्या किया है ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे जो जीनर लगा हुआ था दोस्तों, इसको हमने स्क्रू ड्राइवर के माध्यम से कट कर दिया, तोड़ दिया। तोड़ने के बाद जो है, अब मैं आपको एक बार इसका ये तो मैं आपको जरूर से अपने साथ ले जाऊंगा, वरना
आप सुन सकते हैं। आशिक को मरने से मैंने जैसे ही साउंड वाला वर्ड लगाया कि हमारा साउंड आ गया है, लेकिन यही अगर फिर से मैं एक बार इसमें आप मेरे साथ चलिए। देखिए मेरा सूरज तो अभी तक नहीं निकला। टुल्ला, अब मेरी सोहनी को ले आओ। ये ना देख सकते हैं आप, जैसे ही मैंने जीनर पे जो है उंगली रखा कि हमारा साउंड बंद हो गया। तो ये जीनर अगर आपका खराब होगा या कि आपका जो ये ट्रांजिस्टर है ये खराब होगा तो भी इस तरह से आपको जो है प्रॉब्लम आएगा। तो आप सुन सकते हैं कि जैसे ही मैं इस पे उंगली रखा कि हमारा साउंड बंद हो गया और हटाऊंगा तो साउंड आ जाएगा। दोस्तों ऐसा इसलिए होता है कि ये जो हमारा म्यूट ट्रांजिस्टर है ये हमारा खराब हो जाने के वजह से ऐसा प्रॉब्लम हमको देखने को मिलता है। उस टाइम आप कितना भी ऐसी बार बार चेंज करके देख लेंगे तो भी आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा। और हाँ, जब भी आप इस तरह के प्रॉब्लम में फंसे तो आप अच्छी तरह से यहाँ पे जो है एक एक स्पेयर पार्ट्स को देखें। जैसे यहाँ पीएफ लगा हुआ है, 2 पीएफ लगा हुआ है, ये 2 कैपेसिटर लगा हुआ है। तो ये कैपेसिटर वगैरह अगर आपका ख़राब होगा तो भी इस तरह से फॉल्ट आएगा, ऐसी ख़राब होगा तो भी इस तरह से फॉल्ट आएगा, ये म्यूट ट्रांजिस्टर ख़राब होगा तो भी आपका इस तरह से फॉल्ट होगा। तो अभी मैंने ये जीनर को जो है ये आप देख सकते हैं यहाँ से डिस्कनेक्ट कर दिया है, तो हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। आई होप कि आपको ये जानकारी पसंद आया होगा। जानकारी पसंद है तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा। फिर से मिलते हैं नए जानकारी के साथ आप सभी दोस्तों से। तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग। हमें तू अपना दुश्मन कब से समझने लगी।